Good morning, kids. Today we will do picture reading on wild animals. As you all know, wild animals are very dangerous, and that's why we find wild animals only in jungle or in a zoo. So kids, let's start. So kids, open your page number 24 and first of all we'll write the date. Today is 6th November 2020. And how are you feeling today? I am feeling happy. Now, let us look at the picture. I can see the scene of a jungle. Can you all see? आप सभी देख सकते हैं यहाँ पे एक जंगल की पिक्चर दी हुई है एंड उसमें बहुत सारे एनिमल्स है. अब आप सबको पता है कि जंगल में कौन से एनिमल्स रहते हैं. जंगल में रहते हैं वाइल्ड एनिमल्स. यस, सो लेट्स स्टार्ट. फर्स्ट ऑफ ऑल आई कैन सी अ ट्री. कैन यू सी अ ट्री? आप सबको दिख रहा है ये ट्री. एंड हु इज सिटिंग ऑन द ट्री? अ मंकी. एज यू ऑल नो, monkey stays on the trees and monkey likes to eat bananas. और monkeys क्या करते हैं? एक पेड़ से दूसरे पेड़ पे वो जंप करते हैं. And monkey has a long tail. You all can see monkey's tail. Next animal is with a big long neck. This is a giraffe. A giraffe has a very लॉन्ग नेक. और क्योंकि जिराफ की बहुत लॉन्ग नेक होती है तो जिराफ को जो है बहुत दूर की चीज़ें पहले दिख जाती है बिकॉज उसकी टॉल नेक है. एंड जिराफ इज़ येलो इन कलर एंड जिराफ की बॉडी पे लाइक दिस काइंड ऑफ ब्राउन स्पॉट्स एंड पैचेस होते हैं. ओके, द नेक्स्ट एनिमल इज elephant. Yes, and elephant is gray in color. Elephant has a long nose. Can you see? Yes, elephant जो है इस long nose से water से play भी करते हैं. वो water लेते हैं और फिर वो water को spray करते हैं and they play around with water. They love to play in water. The next animal is a bear. You all can see a bear? Yes. Bear is of brown color, black color, and this is of gray color. And a bear loves to eat honey. आप सबको शहद खाना अच्छा लगता है? मीठा मीठा शहद बेर को बहुत पसंद है शहद खाना. Now the next animal is a tiger. A tiger runs very fast. टाइगर बहुत तेज जो है रन करता है, बहुत फास्ट दौड़ता है. एंड टाइगर इज़ आवर नेशनल एनिमल टू. टाइगर इज़ येलो इन कलर विथ दिस ब्लैक और ब्राउन स्ट्राइप्स. इसके बॉडी में, टाइगर के बॉडी में ऐसे ये स्ट्राइप्स होते हैं येलो बॉडी पे. एंड नाउ द नेक्स्ट एनिमल इज़ अ लायन. लायन इज़ द किंग ऑफ द जंगल. सारे एनिमल्स जो है लायन से बहुत डरते हैं बिकॉज लायन तो किंग है ना, तो लायन की बात सब मानते हैं सारे एनिमल्स. ही इज़ द किंग ऑफ द जंगल. लायन इज ऑफ दिस ऑरेंजिश येलो कलर लाइक दिस. नेक्स्ट इज अ डियर. दिस इज अ डियर. डियर हैज़ very ब्यूटिफुल आईज. डियर बहुत सॉफ्ट होते हैं एंड दे हैव गॉट अ वेरी ब्यूटिफुल आईज एंड डियर ऑल्सो लिव्स इन द जंगल. नेक्स्ट एनिमल इज गोरिल्ला. दिस इज गोरिल्ला. गोरिल्ला जो होते हैं वो मंकी से और बड़े होते हैं और हेयरी होते हैं. देखो गोरिल्ला के बॉडी पे बहुत सारे ऐसे बुशी हेयर्स होते हैं. गोरिल्ला इज अगेन ऑफ ब्लैक कलर और ब्राउन कलर. And this is a gorilla. Next is wolf. This is a wolf. Wolf has got very sharp teeth. बहुत तेज होते हैं wolf के जो teeth होते हैं. Okay. Now the next animal is I can see on land. ज़मीन पे
Oh, this is a crocodile. You all can see a green color crocodile. crocodile की बॉडी ऐसे देखो बहुत लंबी होती है. crocodile जो है वो वाटर में भी रहता है. कैन यू सी दिस ऑन वाटर? वो वाटर में भी स्विम कर सकते हैं एंड और वो लैंड में भी आते हैं. एंड क्रोकोडाइल के टीथ भी बहुत शार्प होते हैं. एंड क्रोकोडाइल का जो माउथ होता है वो भी बहुत बिग होता है. लुक हाउ लाइक दिस बिग इट इज़. एंड इट कैन ओपन एंड क्लोज लाइक अ फ्लैप. एंड इट हैज़ गॉट टू बिग आईज. एंड आपको इसके बॉडी पे ये ट्राइंगल्स दिख रहे हैं. ये भी बहुत कांटे की तरह होते हैं. ठीक है, थॉर्न्स की तरह चुभते हैं ये भी. एंड नेक्स्ट इज snake. Snakes are of different color and snakes long भी होते हैं and snakes short भी होते हैं and अलग अलग कलर के होते हैं. स्नेक का ये जो टंग होता है इट इज़ वेरी वेरी लॉन्ग. स्नेक का जो टंग है वो बहुत लंबा होता है and snakes are very dangerous too. Okay, so kids, all this was about the wild animals picture reading. You all also do this picture reading and enjoy it. Okay, bye bye. Take care.